मुंबई से निकलते ही ट्रेन अपनी पूरी रफ्तार में थी, लेकिन कुछ किलोमीटर आगे टनल में एक आतंकवादी ट्रैक पर टाइम बम सेट कर देता है। उधर कंट्रोल रूम में इंटेलिजेंस की खबर आती है, लेकिन ट्रेन के ब्रेक फेल हो चुके थे। डिब्बों में चीख पुकार मच चुकी थी। फिर सेना को सूचना दी जाती है। तभी भारतीय सेना का एक जवान बिना वक्त गवाए बाइक लेकर निकल पड़ता है। जवान टनल तक पहुंचता है, लेकिन बॉम्ब फटने में सिर्फ 7 सेकंड बाकी हैं और ट्रेन टनल में दाखिल हो गई है। जवान बिना हिचके बम लेकर बाइक स्टार्ट करके दौड़ पड़ता है और गहरी खाई में छलांग लगा देता है। अगले ही पल एक जोरदार धमाका होता है, लेकिन ट्रेन सुरक्षित धमाके के गुब्बार से निकल जाती है। फिर झाड़ियों से घायल जवान रेंगते हुए बाहर आता है। जवान खून से लथपथ है, मगर उसने सैकड़ों जानें बचा ली थी, पर किसी ने जवान को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।